दोस्तों अभी देख सकते हैं सुबह के 7 बज रहे हैं और ये महान भाव जो हैं इनका नींद नहीं खुला है अभी तक। ये एकदम पूरा गहरी नींद में घोड़ा बेच के जो है सो रहा है और फोफ काट रहा था, एकदम आवाज निकाल रहा था भाई। ये देखिए, ये है मेरा प्यारा मोती। मोती उठ जा बेटा, मोती उठ जा बाबू, उठ जा, उठ जा बेटा, उठे, सुबह हो गया, उठ भाई, उठ उठे उठे उठे। ये देखिए भाई, पूरा एकदम अब लग रहा है कि इसका नींद टूटेगा। उठ जा उठ जा उठ जा, नींद नहीं खुले छो, नींद नहीं खुले छोरा, उठो उठो, उठ जा बेटा, उठ जा, उठ जा, भोर भाग ले, उठो, उठ जाओ। अभी भी लग रहा है कि इसका नींद खुला नहीं है, ये सोएगा। चलिए इसको मैं थोड़ा सुला ही देता हूँ भाई, सो जा सो जा।